अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये है वैक्यूम पंप। ये एसी पे रेस बढ़ाने के लिए काम आते हैं। ये डीजल गाड़ी में इस्तेमाल के लिए होते हैं। जैसे कि डीजल होगी JMR में, ये ओरिजिनल JMR जो होती है उसमें लगाने के लिए हैं। और भी गाड़ी में लग सकते हैं अल्ट्रेशन करके। ये इसीलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये रेस अप करने के लिए ये लगाए जाते हैं। ये वैक्यूम पंप है।